Just a few days ago, a video went viral of a group of Bajrang Dal men in Moradabad, Uttar Pradesh, heckling a young Hindu-Muslim couple at a police station. The couple had married in July under Muslim rituals and were simply trying to get their marriage registered. But the Hindutva mob and the police swooped in. The husband, who's Muslim, was arrested by the UP police under the Yogi Sarkar's so-called anti-love jihad law, which attempts to penalize fraudulent conversion, including conversion for marriage. This despite the young woman saying she was married and converted of her free will months before the law was passed. But as Maryam Alavi found when she traveled on the ground to Moradabad, the new law has become an excuse to give legal teeth to the bogus and dangerous love jihad conspiracy theory. Now, thanks to this law, it's no longer just right-wing outfits. The police are stepping in again and again to disrupt, harass and even arrest Hindu-Muslim couples, while the Hindutva mob that heckles and threatens is let off scot-free. हमें तो डीएम साहब की परमिशन दिखा दे धर्म परिवर्तन करने की क्या क्या है इसमें कहाँ है धर्म अंतरण अब ये मर्जी ना जाती है जो एक महीने पहले परमिशन डीएम साहब से लेनी पड़ेगी कानून पढ़ाना पड़ा जो बनाए हो ये तुम जैसों के लिए बनाना पड़ा है These shocking images that went viral. A young woman heckled by Bajrang Dal workers at a police station in Moradabad when she tried getting her marriage registered. The reason? Her husband is Muslim and she is a Hindu woman who converted to Islam. Just a few hours later, the police arrested the husband and his brother under UP's new anti-conversion law, which requires anyone who converts to get permission 2 months in advance. This despite the young woman claiming that she converted and married months ago of her own free will. 24 July में शादी करी थी। अच्छा अच्छा ठीक है। जी। 24 July है? ठीक है। कितना time हो गया इसको? इसको 5 महीना चल रहा है शादी को। 5 महीने चल रहा है। अच्छा। तो आज कहाँ कहाँ आए थे आप? आज कांट में कहाँ आए थे? घर पे। नहीं आज नहीं 3-4 महीने से रैली में थे यहाँ पे रैली कांट में जी 3-4 महीने से कौन सा मोहल्ला था और नाम क्या आपके जो जिसके साथ आपने कराई कोर्ट मैरिज क्या राशिद मार अपनी मर्जी से करी शादी अपनी मर्जी से करी है बालिग हूँ 22 साल की हूँ The police claim they had to arrest because of a complaint filed by the woman's mother. ये जो आप पूछना चाह रहे हैं कांट थाने से संबंधित मामला है ये कन्वर्जन से रिलेटेड था जिसमें जो लड़की हैं उनकी मदर ने एक तहरीर थाने पे दिया था कि उनका धर्म परिवर्तन कराया गया है कुछ दो लोगों के द्वारा और वो जो दो लोग थे वो मौके पर आए भी थे साथ में उनको वो लेकर के आए थे But our investigation found multiple contradictions. The biggest being that the woman had married and converted in July, 4 months before UP's anti-conversion laws. The boy's family shows us the translated copies of their nikah nama. The boy's neighbors also back this. नहीं खुश रहते थे दोनों कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी कोई परेशानी नहीं उनको वो तो कहती थी इनके साथ ही रहूंगी मैं तो देहरादून से यहीं आगे मैं तो यहीं रहूंगी ये कब से थे यहाँ पे इन्हें लगभग 5 महीना करीब हो गए यहाँ रहते थे More contradictions surface. The FIR filed by the mother says the girl was taken away a week ago. While when she spoke to us, she said that her daughter had been gone for over 2 weeks. बेटी के साथ एक राशि नाम का लड़का था. मेरी बेटी वहाँ पढ़ती थी मौसी के घर पर रहकर. कहाँ? भैल ऑफिस लाकर ले गया देहरादून पढ़ती थी. वो भैल ऑफिस लाकर ले गया. फिर वो कांट आ गए. आपकी बेटी कब लापता हुई थी? उसे हो गया 15-20 दिन. The family's claim that they found out about the couple is contradicted by the Bajrang Dal. The Dal claims that they found the woman and the man when they had gone to get their marriage registered. मैम, 5 तारीख को हमें सूचना मिली थी कि एक मुस्लिम लड़का है और एक हिंदू लड़की है वो अपना धर्म परिवर्तन करके जो है शादी करना चाह रहे हैं तो हम लोग वहाँ पर गए हमने देखा ये चीज़ सच है तो हमने पुलिस को बुलवाया सूचना दी पुलिस को In fact, even the family admits it was the Bajrang Dal that had alerted them to it. रास्ते में बजरंग दल वालों से पता चला वे हमें गाड़ी से रात को लेने आए हम गाड़ी पे गए वहाँ उनके साथ The Bajrang Dal were evasive when asked how they found out. देखिए मैंने आपसे पहले ही बताया ये चीज़ हमारा एक अपना खुफिया तंत्र है जो इस चीज़ पर
कुछ कार्यकर्ता कार्य करते, लेकिन वो सामने नहीं आएंगे कभी भी। We asked the men seen heckling the young woman whether the police had acted against them. They say no. क्या क्या है इसमें, कहाँ है धर्मांतर? तो यानी कि इस मामले में आपके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं है? नहीं, कार्रवाई क्यों? तो अभी एक वीडियो भी निकला था जिसमें आप लोग लड़की से बात कर रहे हैं थाने के अंदर, आपका चेहरा दिख रहा है, आपका भी दिख रहा है, और आप भी हर्ष जी आप भी दिख रहे हैं उसमें। तो इसके ऊपर पुलिस ने आपसे कोई कार्रवाई की, यू नो, लड़की को ऑलमोस्ट आप जोर जबरदस्ती से सवाल कर रहे हैं उनसे? नहीं नहीं, हमने कोई सवाल नहीं करा, वो दिखा रहे होंगे तो कार्यकर्ता खड़े हो गए होंगे जब हम लोग थाने में थे, तो हम कहेंगे सवाल जवाब करेंगे लड़की से, हमारा क्या मतलब? ये वीडियो में तो साफ साफ दिख रहा है। नहीं नहीं, उन्होंने कुछ दिखाया होगा तो पुलिस प्रशासन, नहीं नहीं, पुलिस प्रशासन ने कहा होगा, उस शायद आपने देखो उस वीडियो में दो तीन पुलिस वाले भी होंगे। हमने किसी से कोई जवाब नहीं किया था वहाँ उस लड़की को, जब हमें पता चला यहाँ पे है, हमने पुलिस को इन्फॉर्मेशन दी, वहाँ से आगे पुलिस वाले उसको लेके चले। आप खुद जानते हो आपकी वीडियो में आपका, आप खुद लड़की से पूछताछ कर रहे हो, आपने ये नहीं लड़की डीएम का परमिशन पत्र दिखाओ, तुम्हें पता है नियम क्या है, आप लोगों के जैसे आप जैसे लोगों के लिए नियम बनाना पड़ा है और ये सब कर रहे हो, इसके ऊपर आप किसी बालिक लड़की को पकड़ के ऑलमोस्ट हरास करके क्वेश्चंस पूछ रहे हो एक थाने के अंदर, इसके कारण आपके ऊपर कोई भी कार्रवाई चल रही है अभी तक? भाई साहब को जानकारी नहीं, आपके ऊपर कुछ कार्रवाई? मैं कार्यकर्ता हूँ भाई साहब, को जानकारी नहीं, कार्यकर्ता, लेकिन आप वीडियो में दिख रहे हो तो आपके ऊपर आगे पता चल जाएगा, अभी तक नहीं है। The police claim they have not received any complaint against the Bajrang Dal workers and hence no action. अभी हमारे पास ऐसी कोई शिकायत नहीं आई है, अगर लड़की या उनके फैमिली मदर की तरफ से कोई एप्लीकेशन इस तरह का दी जाएगी, जो उनकी मदर आई थी थाने में एप्लीकेशन लेके, अगर दिया जाएगा कि उनको उनके साथ बदतमीजी हुई, हरेसमेंट हुआ, तो कार्रवाई की जाएगी। With Anwar Kamal in Moradabad and camera person Azam Siddiqui, this is Maryam Alavi for NDTV.